હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ પાંચ વિષય હિન્દીમાં અગિયારમું સચ્ચા ઇકાલ જેનો આપણે આ વિડીયોમાં સ્વાધ્યાય અને અભ્યાસ બંનેનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો જેથી તમને પાંચમા ધોરણથી માંડીને બારમા ધોરણ સુધીના વિડીયો આપણી ચેનલમાંથી નોટિફિકેશન દ્વારા મળી શકે वीडियो लाइक करो और हाँ तमारा मित्रों दोस्तों ने चौक्स शेयर करो तो लीए अगियारमू इकाई सच्चा बालक जेनो आपणे अभ्यास सॉल्यूशन लीए प्रश्न एक ऐसा क्यों कहा होगा तो ऐसा क्यों कहा पहले प्रश्न सरदार के पूछने पर लड़के ने कहा मेरे पास 40 अशरफिया है तो ऐसा क्यों कहा होगा तो सुनिए लड़के से उसकी माँ ने कहा था बेटा सदैव सच बोलना, झूठ बोलना पाप है लड़के ने उसकी माँ की सीख मान ली थी वह अपनी माँ के साथ गद्दारी करना नहीं चाहता था इसलिए सरदार के पूछने पर लड़के ने साफ साफ बता दिया मेरे पास चालीस अशरफिया है सरदार ने डाकू से कहा लुटा हुआ सामान वापस कर दो ऐसा क्यों कहा होगा तो लड़के ने अपनी माँ की सीख के अनुसार डाकुओं को साफ साफ बता दिया कि उसके पास 40 अशरफिया है लड़के की ये ईमानदारी देखकर सरदार प्रभावित हुआ और लुटमार से उसे नफरत हो गई इसलिए सरदार ने डाकुओं से कहा लुटा हुआ सामान वापस कर दो घना बदा विद्यार्थी मित्रों की कमेंट आए थे कि सर बीजा विषय अमारे आवा समझूती सरस मजाना वीडियो लेक्चर जुए तो मड़ी जैसे હા વિદ્યાર્થી મિત્રો ક્યાંથી મળી જશે તો આપણી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન છે જે ગૂગલ તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો અને સરસ વાત એ છે વિદ્યાર્થી મિત્રો કે તમારા બધાના સહયોગથી પાંચ લાખથી પણ વધુ વિદ્યાર્થી મિત્રોએ એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરેલી છે જો એપ્લિકેશનની વાત કરું છું યુટ્યુબ ચેનલની ને એ તો તમારો બધાનો સહયોગ છે જ તો ત્યાંથી તમને એક જ જગ્યાએથી બધા જ વિષયના સરસ મજાના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો સ્વાધ્ય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો અસાઇમેન્ટ પેપરો પરીક્ષાના એકમ કસોટી પ્રોજેક્ટ બધું જ મળી જશે તો ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને આપણી એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન ન ખ્યાલ આવે તો આ વિડીયો કોઈ ભણેલ ગણેલ વ્યક્તિને બતાવો ઓપન કરશો એટલે પેજ ખુલશે જેમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરી દો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એટલે ખુલી જશે ત્યાંથી તમને બધું જ મળી જશે તો પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન પરીક્ષાના સમયે એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના પેપરો સોલ્યુશન માટે ત્રણથી બારમાં વિડીયો તમારું ધોરણ પસંદ કરી લેવાનું મો એટલે બાર ધોરણ સુધી ઉપયોગી છે વિષયમાં જ પાઠવા જ વિડીયો જુઓ ગણિત ગુજરાતી વિજ્ઞાનની જગ્યા આસપાસ હશે ઇંગ્લિશ હિન્દી બધાના વિડીયો મળી જશે અથવા શાળા મિત્રની અંદર પણ મળી જશે ઓકે ચાલો એક જ જગ્યાએથી બધું જ મળી જશે એટલે એક જ એપ્લિકેશનમાંથી પાઠવા જોઈ શકશો पढ़िए और लिखिए प्रश्न दो अं ते कई करवांच लड़का मेरे पास चालीस असर है आसमान में घनघोर बादल छाए है माने कहा था बेटा सदैव सच बोलना हमेशा सत्य की जीत होती है हॉकी हो हमारा राष्ट्रीय खेल है प्रश्न त्रन आप अब्दुल कादिर की जगह होते तो क्या करते तो अब्दुल कादिर की जगह मैं होता तो कादिर की तरह मैं भी सच बोलकर अश्रिफिया डाकुओं को दे देता डाकुओं से कहता कि मैं इतना छोटा होते हुए भी सच बोलता हूं और एक आप है कि भगवान के बताए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते और इस प्रकार बेईमानी की कमाई खाते हैं पढ़िए और समझिए मां बाप बड़ा छोटा सच झूठ नेक, बेमन, प्रसिद्ध अप्रसिद्ध आज कल पास दूर प्रश्न पास सच्चा बालक कहानी का कथन एवं लेखन कीजिए तो सच्चा बालक एक समय की बात है एक लंबा काफिला बगदाद की ओर जा रहा था रास्ते में उस पर डाकू टूट परे और लुटमार करने लगे उस काफिले में एक नौ वर्ष का बालक था वह एक और चुपचाप खड़ा होकर यह लुटमार देख रहा था एक डाकू ने उस लड़के को देखा तो उससे भी पूछा लड़का सच बोला उसने अपनी सदरी का अस्तर फाड़कर निकाली और उस डाकू को दे दी डाकुओं के सरदार को आश्चर्य हुआ कि इतने छोटे लड़के ने अपनी असरफिया छुपाई क्यों नहीं लड़के से पूछने पर उसने बताया कि वह अपनी मां की सच बोलने की सीख मानता है वह ऐसी मुसीबत के समय में भी मां के साथ गद्दारी करना नहीं चाहता इसलिए वह सच बोला इतने छोटे लड़के को अपनी मां की सीक पर अडिग रहते देखकर डाकू और उनके सरदार का दिल पसीज गया उन्होंने लूटा हुआ माल वापस कर दिया और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा की सच बोलने वाले इस बालक का नाम अब्दुल कादिर था वो बड़ा होकर महान संत हुआ उनकी समाधि बगदाद में है वहाँ बड़ी संख्या में लोग दर्शन के लिए जाते हैं प्रश्न छे पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए હિન્દી દૈનિક પત્ર અહેમદાબાદ રોજર જો પ્રતિમા પી છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમને આ પેરેગ્રાફ આપવામાં આવેલો છે એના પરથી તમારે પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે બરોબર આમની મદદથી તો તમારો પેરેગ્રાફ વિડીયો પોસ્ટ કરીને વાંચી શકશો पहला प्रश्न अखबार में छपे समाचार कब प्रसिद्ध हुए हैं? तो अखबार में छपे समाचार 28 अगस्त 2011 के दिन प्रसिद्ध हुए हैं। समाचार की हेडलाइन पढ़िए। तो समाचार की हेडलाइन क्या है कि वडोदरा में पहली बार गणेश जी की मिट्टी की प्रतिमा स्थापित ये हेडलाइन है खाली वाँचवा लिखवा पढ़िए कीधु लिखिए समाचार किसके बारे में है तो समाचार वडोदरा में गणेश के लिए तैयारी होने वाली गणेश जी की 22 फुट ऊंची और 800 किलो वजन की मिट्टी की प्रतिमा प्रतिमा के बारे में है चलो समाचार के संदर्भ में कोई चार प्रश्न बनाकर उत्तर लिखिए। तो पहला ये किस शहर के समाचार है यह वडोदरा शहर के समाचार है कौन से मंडल ने गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय किया है तो ताडफलिया सार्वजनिक युवक मंडल ने गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय किया है गणेश जी की प्रतिमा किससे बनाने का निर्णय किया है गणेश जी की प्रतिमा मिट्टी से बनाने का निर्णय किया है प्रतिमा निर्माण के लिए किसको बुलाया गया है प्रतिमा निर्माण के लिए कलकत्ता से विशेष मूर्तिकार को बुलाया गया है चलो निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द ढूंढकर लिखिए नगर तो शहर बड़ी तो विशालकाय गणपति तो गणेश खास तो विशेष अतिथि तो मेहमान मूर्ति तो प्रतिमा चलो त्यारय सोल्यूशन स्वाध्याय तो प्रश्न एक प्रश्नों के उत्तर दीजिए काफिला कहाँ जा रहा था काफिला बगदाद जा रहा था अथवा बगदाद की ओर बालक की उम्र कितनी थी बालक की उम्र नौ साल की थी लड़की के पास कितनी असरफिया थी लड़की के पास चालीस असरफिया थी लड़के ने असरफिया कहा रखी थी लड़के ने अशरफियां अपनी सदरी के अस्तर में रखी थी लड़के की मां ने उसे क्या सिख दी थी लड़के की मां ने उसे हमेशा सच बोलने की सिख दी थी डाकुओं ने लड़के से क्या सीखा तो डाकुओं ने लड़के से ईमानदारी सीखी उन्होंने सोचा कि इतना छोटा लड़का अपनी मां की सीख मानकर चलता है और हम है कि अपने भगवान के बताए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते उस दिन से उन्होंने लुटमार करना छोड़ दिया और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा की सच बोलने वाला बालक कौन था तो सच बोलने वाला बालक अब्दुल कादिर था अब्दुल कादिर की समाधि कहां है तो अब्दुल कादिर की समाधि बगदाद में है चलो सही जोड़ मिलाइए और वाक्य प्रयोग कीजिए ककड़ कड़कड़ कर बोलना घुटने टेकना नेक रास्ते पर चलना आंखों का तारा कान फूकना सही रास्ते पर चलना निर्वाह करना खुश होना कठोरता से बोलना हार मानना बहुत प्यारा किसी के विरुद्ध कुछ कहना तो जो मित्रों ककड़ कर बोलना कठोरता से बोलना पिताजी ककड़ कर बोले तो नौकर ने चोरी कबूल कर ली घुटने टेकना हार मानना अंग्रेजों ने गांधी जी के आगे घुटने टेक दिए थे नेक रास्ते पर चलना सही रास्ते पर चलना संत हमको नेक रास्ते पर चलने की सीख देते हैं આંખો કા તારા બહુ પ્યારા મા કે લી બેટા આપની આંખો કા તારા હોતા હે કાન ફૂંકના કેસી કે વિરુદ્ધ કુછ કહેના કઈ લો સાસ બહુ કે કાન ફૂંક સોલ્યુશન જોયું આવી રીતે તમારે પાઠની સમજૂતીના વિડીયો કે પછી બીજા બધા વિષયના વિડીયો તમારે જોવા હોય તો આપડી વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાં ધોરણમાં જવાનું અહીંયા બરાબર ત્યાંથી તમને બધું જ મળી જશે તો અહીં સુધી રાખીએ અને હા તમને વિડીયો કેવો લાગ્યો ચોક્કસથી કમેન્ટ કરજો વિડીયો લાઇક કરવાનું બાકી હોય તો લાઇક કરી દેજો બરાબર અને ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરવાની બાકી હોય તો સબસ્ક્રાઈબ કરી દેજો અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત